हेलो दोस्तों, नमस्कार। राम योगा लाइफ में आपका स्वागत है। और हम आपको आज थायराइड के विषय में बताएं। इसको थायराइड हो जाती है गले में, तो थायराइड अपनी ठीक करें। और इस आसन का नाम भी बताएंगे, सिंहासन। सिंहासन मतलब शेर जैसे दहाड़ता है। ये दो प्रकार का होता है। मैं दोनों प्रकार आपको बताऊंगा और कैसे करना है। और इसमें पहले मैं फ़ायदे बता देता हूँ आपको। फ़ायदे इसमें ये हैं कि पहले तो आपकी थायराइड बीमारी ठीक हो जाएगी है तो। और अगर आप करोगे तो होगी भी नहीं। छाती चौड़ी, खर्राटे के लिए आपको फ़ायदा है। जिसको खर्राटे आते हैं, खर्राटे के लिए लाभदायक है। आँखों के लिए अच्छा है। थायराइड हो गया, आँखों के लिए हो गया, छाती के लिए हो गया। तो देखो कितने फायदे एक आसन में। करना कितना, 4 से 5 बार करिए। और बहुत सरल आसन है। आप घर में बैठ के आराम से कर सकते हैं और पार्क में कर सकते हैं, कहीं भी करें। छाती चौड़ी, खर्राटे भगाएं, थायराइड भगाएं। देखो कितने सारे, आँखों की रोशनी बढ़ाए, तुतलाना। इसमें तुतलाना, जो तोतले होते हैं ना, तोतले, उनकी भी आवाज़ खुल जाती है इस आसन से। आवाज़ अच्छी हो जाती है। तुतलाना, हकलाना, देखो आवाज़ आपकी मधुर हो जाएगी। मधुर आवाज़ हो जाएगी, मधुर मधुर। तो चलो मैं करके बताते हैं। पहले बैठ जाते हैं वज्रासन। इसको बोलते हैं वज्रासन। वज्रासन में बैठ गए और पैर जो है पंजे पीछे की तरफ मोड़ ले। ये वज्रासन होता है। और हाथों को, ये तरीका इसका सिंहासन प्रथम है। हाथ यहाँ रख ले। और करना क्या तुमको है, अब मैं करके बताता हूँ। मैं 3 बार करके बताऊँगा आपको पहले स्टेप में। तो आप आज से ही शुरू करें। करना क्या है, जैसे शेर। अब शेर ऐसे ही बैठता और आवाज़ कैसे करता ऊपर को, देखा ऐसे। जीभ बाहर को निकाल। 2 बार मैंने बता दिया, 3 बार फिर बताने जा रहा हूँ। तो आप शुरू करें। अपनी थायराइड और आवाज़ अच्छी करें, आँखों की रोशनी बढ़ाए। 3 बार कर दिया। देखो आप भी करें। लोग सुनेंगे तो हंसेंगे ज़रूर, लेकिन इसके फ़ायदे के बारे में जब पता उनको चलता है ना, तो वो भी करना स्टार्ट कर देते हैं। लोग हंसते ज़रूर हैं, लेकिन जब दर्द होता है किसी को तो दर्द की दवा ढूंढने लगती है। तो पहला अभ्यास मैंने आपको बता दिया, सिंहासन प्रथम। अब बताएंगे सिंहासन द्वितीय। फायदे सेम है, इसमें भी सारे वही फायदे हैं। आँखों की रोशनी बढ़ना, तुतलाना, हकलाना बंद। थायराइड के लिए अच्छा है। तो अपनी थायराइड ठीक करें। जो गोलियां खाते रहें वो गोलियों को बंद करें। अपना डेली 4-5 बार करें। 4-5 बार डेली करें। 4-5 बार करने में क्या जाता है, मॉर्निंग टाइम में कर ले। थायराइड कभी नहीं होगी, होगी तो ठीक हो जाएगी। तो मैं अब द्वितीय सिंहासन बताते हैं। इसमें भी वज्रासन में मैंने पहले में बता दिया आपको, हाथ ऐसे थे, दोबारा फिर बता दिया हूँ। और इसमें हाथ यहाँ रहेगा, पैर ये रहेगा, ये समझ गए। और इसमें गर्दन नीचे रहेगी, उसमें ऐसे था, ठीक है। और इसमें गर्दन आगे ऐसे रहेगी। तो मैं ये भी आपको करके बताता हूँ। फायदे सेम हैं दोनों के। मैंने पहले ही बता दिया, फायदे सेम है इसके। थायराइड ठीक करें, छाती चौड़ी करें, आँखों की रोशनी अच्छी करें, हकलाना बंद करें। मैंने बता दिया यही फायदे हैं। तो
तो गले के लिए है। खर्राटे भी आपको आती हैं रात को, तो खर्राटे भी गायब हो जाएंगे धीरे धीरे, क्योंकि जब आप सांस लेते हैं रात को, नाक की बजाय मुंह की लेने लगती है, तभी आप खर्राटे आने लगते हैं इससे। तो योग आसन करें, खर्राटे भगाएं, रात में सोने में किसी को डिस्टर्ब मत करें, आराम से सोएं। तो मैं ये द्वितीय सिंहासन आपको बता देता हूँ। हाथ यहाँ रख ले, ठीक, हाथ यहाँ रख दिया। तीन बार इसको ही बताऊंगा, डेली करें आप। दो बार बता दिया, एक बार फिर बता रहे हैं आप, रेगुलर अभ्यास करें। जीभ को बाहर निकालना है और गले से आवाज़ निकालना है। जीभ को बाहर निकाल के गले से आवाज़ निकालना है, वज्रासन में बैठ के, जिसे वज्रासन भी हो जाता है। दोबारा मैं फिर आपको एक बार बता देता हूँ। गले से आवाज़ निकालना है, जीभ को बाहर निकालना है। ये देखो, जीभ बाहर निकाली, भी अंदर से चार बार बता दीजिए। रेगुलर अभ्यास करें। जिनको हो थायराइड उनको ही बताएं, और वो भी अपनी थायराइड ठीक करें और गोली दवाई बंद करें, थायराइड की बीमारी भगाएं। लेकिन रेगुलर अभ्यास करें, कम से कम 3 से 5 बार करें डेली। जिनको थायराइड हो खाना खाना भूल जाए, लेकिन ये योगासन नहीं हो, तभी उनको फायदा होगा। ये ध्यान रहे। अगर बीमारी है तो उसका निवारण भी है। कोशिश करें, जिनको ये बीमारी है वो खाना खाना भले भूल जाए, लेकिन ये योगासन न भूलें। फायदा मिलेगा धीरे धीरे, आपको पता नहीं लगेगा कब मेरी बीमारी भग गई। योग का चमत्कार यही होता है, धीरे धीरे काम करता है, जड़ से खत्म करता है। इसीलिए हमारे पूर्वज ऋषि मुनि योग करते थे, योग साधना करते थे, आयुर्वेदिक पर रहते थे। आज आयुर्वेदिक दोबारा वापस आ रही है, लोग भूल गए थे। इसीलिए आप लोग भी योग सीखें और दूसरे को सिखाएं, घर घर योग पहुंचाएं, योग के बारे में बताएं। कहीं से सीखे, किसी का वीडियो देखे सीखे कहीं से, लेकिन अपने घर में योग लाएं। योग लाओगे, बीमारी से मुक्त रहोगे और स्वस्थ रहोगे। स्वस्थ रहना सब कोई चाहता है, लेकिन दिक्कत होती है सुबह उठने में। उठे, योग करें, मस्त स्वस्थ रहें, लोगों को बताएं, खुद सीखें और दूसरे को सिखाएं, तभी अच्छा है। ये नहीं हमने सीख लिया बस हम हमारे अंदर ही रहेगा, हम स्वस्थ तो सब स्वस्थ नहीं। अपने घर में भी स्वस्थ रखें, पास पड़ोस में भी सबको बताएं और योग ज़रूर करवाएं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।